बच्चों, आज हम सीखेंगे 20 बर्ड्स के नाम इंग्लिश और हिंदी में। प्यारे बच्चों, देखो ये है पैरट। पैरट को हिंदी में तोता कहते हैं। तोता हरे रंग का होता है और बोलना सीख सकता है। देखो बच्चों, ये है पीकॉक। पीकॉक को हिंदी में मोर कहते हैं। मोर भारत का राष्ट्रीय पक्षी है। प्यारे बच्चों, देखो ये है स्पैरो। स्पैरो को हिंदी में गौरैया कहते हैं। गौरैया छोटी और चंचल चिड़िया होती है। देखो बच्चों, ये है ऑस्ट्रिच। ऑस्ट्रिच को हिंदी में शुतुरमुर्ग कहते हैं। शुतुरमुर्ग उड़ नहीं सकता लेकिन बहुत तेज दौड़ता है। प्यारे बच्चों, देखो यह है पिजन। पिजन को हिंदी में कबूतर कहते हैं। कबूतर घरों के आसपास रहता है। देखो बच्चों, ये है डक। डक को हिंदी में बतख कहते हैं। बतख पानी में तैर सकती है। प्यारे बच्चों, देखो यह है स्वॉन। स्वॉन को हिंदी में हंस कहते हैं। हंस सफेद और सुंदर पक्षी होता है। देखो बच्चों, यह है फ्लेमिंगो। फ्लेमिंगो को हिंदी में फ्लेमिंगो कहते हैं। फ्लेमिंगो गुलाबी रंग का पक्षी होता है। प्यारे बच्चों, देखो ये है ईगल। ईगल को हिंदी में बाज कहते हैं। बाज बहुत ऊंचा उड़ता है। देखो बच्चों, ये है आउल। आउल को हिंदी में उल्लू कहते हैं। उल्लू रात में देख सकता है। प्यारे बच्चों, देखो यह है किंगफिशर। किंगफिशर को हिंदी में किंगफिशर कहते हैं। यह मछली पकड़ने में माहिर होता है। देखो बच्चों, यह है वुडपेकर। वुडपेकर को हिंदी में कठफोड़वा कहते हैं। यह पेड़ों पर चोंच मारता है। प्यारे बच्चों, देखो यह है पेंगुइन। पेंगुइन को हिंदी में पेंगुइन कहते हैं। पेंगुइन उड़ नहीं सकता लेकिन तैर सकता है। देखो बच्चों, ये है हेन। हेन को हिंदी में मुर्गी कहते हैं। मुर्गी अंडे देती है। प्यारे बच्चों, देखो यह है रूस्टर। रूस्टर को हिंदी में मुर्गा कहते हैं। मुर्गा सुबह बांग देता है। देखो बच्चों, ये है कुकू। कुकू को हिंदी में कोयल कहते हैं। कोयल मीठी आवाज में बोलती है। प्यारे बच्चों, देखो ये है मायना। मायना को हिंदी में मैना कहते हैं। मैना बोलना सीख सकती है। प्यारे बच्चों, देखो यह है पैट्रिज। पैट्रिज को हिंदी में तीतर कहते हैं। तीतर जमीन पर रहने वाला पक्षी है। प्यारे बच्चों, अंत में देखो यह है डव। डव को हिंदी में फाख्ता कहते हैं। फाख्ता शांत स्वभाव का पक्षी होता है।